हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरी किचन में। आज फिर मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर के आई हूँ जो आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम और वर्षों पुरानी जमी हुई कफ को भी बाहर निकाल देगा। ये जो नुस्खा बनाने जा रही हूँ ये बहुत ही कारगर नुस्खा है और आजमाया हुआ है। आपको कितनी भी पुरानी खांसी है, जुकाम है या छाती में कफ जमा हुआ है, ये तुरंत ठीक हो जाएगा। जैसे कि आजकल सर्दी का मौसम है तो सबको सर्दी, खांसी, जुकाम हो ही जाता है और हम तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर हमें दवाई देते हैं तो हमारी छाती में कफ जम जाता है, तो ये जमी हुई कफ को भी बाहर निकाल देता है। बहुत ही कारगर नुस्खा है। तो ये जो हम आज नुस्खा बनाएंगे ये हम अमरूद के पत्तों से बनाएंगे। अमरूद के पत्तों से ये नुस्खा बहुत ही अच्छा नुस्खा बन करके तैयार हो जाता है और ये हमारे जो पुराने ज़माने में हमारी दादी नानी बनाया करती थी उन्हीं का बताया हुआ नुस्खा आज मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से हम अमरूद की एक टहनी, छोटी सी टहनी तोड़ करके ले आए हैं और अमरूद के ये छोटे छोटे पत्ते हमें लाने हैं। ज़्यादा बड़े पके हुए पत्ते नहीं लाने हैं, तो ही मैंने छोटे छोटे कच्चे से पत्ते लेकर के आई हूँ। इससे जो हम आज ये घरेलू नुस्खा बनाएंगे उससे हमारी सर्दी, खांसी, जुकाम तो ठीक हो ही जाएगी, उसके साथ साथ हमें हमारी छाती में जमी हुई कफ भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। गले में दर्द है या गले में सूजन आई हुई है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो हमें जो भी सर्दी से जो भी शिकायत है वो बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगी। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने इस तरह से अमरूद के छोटे छोटे पत्तों को तोड़ लिया है और इन पत्तों को अब हम साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो ये मैंने एक भगोने में पानी ले लिया है और इसमें मैंने ये अमरूद के पत्ते डाल दिए हैं। तो अच्छे से पानी में इन्हें हम धो लेंगे। अमरूद के पत्तों को पानी में डालकर अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद ही फ्रेंड्स हम इनका नुस्खा बनाएंगे। तो हमारी छाती में कितना भी पुराना जमा हुआ कफ है, कभी कभी हम अंग्रेजी दवाई खा करके और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और हमारी छाती में कफ जम जाता है। तो फ्रेंड्स, कफ जमने के बाद अगर आप इस तरह से ये नुस्खा बना करके पिएंगे तो ये कितना भी पुराना जमा हुआ कफ है उसे बाहर निकाल देता है। ये मैंने एक भगोने में गर्म पानी रख दिया है गैस पर। जब ये पानी गर्म हो जाएगा तब हम इसमें अमरूद के पत्ते डालेंगे। तो थोड़ी देर बाद ही पानी गर्म हो गया है और अब मैं इसमें अमरूद के पत्ते डाल देती हूँ। अमरूद के पत्तों को डाल करके हम इसे अच्छे से पानी में डुबो देंगे। इन पत्तों को भगोने में डालकर अच्छे से पानी में डुबो दीजिएगा और इसे हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाएंगे। ये नुस्खा बहुत ही कारगर नुस्खा बन करके तैयार हो जाता है और उसी में हम 4-5 लौंग डालेंगे और 4-5 काली मिर्च डालेंगे और एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा डालेंगे। ये हमारी खांसी और जमे हुए कफ को बाहर निकाल देता है, तो इसलिए हमें इसमें ये बहुत ही ज़रूरी है डालना और इन्हें हम थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे। इससे इसका फ्लेवर अमरूद के पत्तों के पानी में बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। तो अमरूद के पत्तों के रस के साथ साथ फ्रेंड्स इसका भी रस इसमें डालना बहुत ही ज़रूरी है, जो हमारी खांसी के लिए और हमारे गले में दर्द और सूजन के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो इनको मैंने अच्छे से क्रश करके इसमें डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से पकने देंगे। कई बार क्या होता है कि हमारी छाती में अंग्रेजी दवाई खा खा करके हमारी छाती में कफ जम जाता है और नाक में भी कफ जम जाता है। तो उसके लिए फ्रेंड्स आप इस तरह से ये काढ़ा बना करके पिएंगे तो आपको 2 बार पीने से ही इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपका कफ तुरंत बाहर निकल आएगा और आपको गले में जो खराश है, गले में सूजन है या आपको गले में कोई भी किसी भी तरह की इन्फेक्शन की या किसी भी तरह की परेशानी है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम तो बिल्कुल छूमंतर हो जाएगा। इस काढ़े को बच्चे भी ले सकते हैं और बड़े भी ले सकते हैं। तो इसको बच्चों को कैसे लेना है और बड़ों को कितनी मात्रा में लेना है ये मैं आपको सब बातें इस वीडियो में बताऊंगी। तो पहले काढ़े को अच्छे से पक जाने दें। जब ये काढ़ा अच्छे से पक जाए, जब ये जितनी मात्रा में हमने पकाना शुरू किया है उसकी आधी मात्रा जब पकते पकते हो जाए तो तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो इसे अच्छे से पकने के बाद फ्रेंड्स अब मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। ये अच्छे से पक गया है और अब हम इसको एक गिलास में छान लेंगे। तो ये मैंने
एक छोटा गिलास लिया है। तो अगर आप बड़ों को दे रही हैं तो एक छोटा गिलास आप इसको दे सकते हैं, और अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो इसकी आधी मात्रा बच्चों को दे। तो ये मैंने एक छोटा गिलास लिया है, ये आप बड़े आदमी को दे सकते हैं। और इसमें आप 1 चम्मच हनी भी डाल सकते हैं, हनी से इसका स्वाद और अच्छा आएगा। तो आप इसे गरम गरम चाय के साथ पियेंगे तो आपकी सर्दी खांसी जुकाम बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। तो आप इसे सुबह शाम 2 टाइम ले सकते हैं। इसे 2 टाइम ज़रूर ले। 2 टाइम पीने से आपको बहुत ही जल्दी फ़ायदा होगा, आपकी वर्षों पुरानी जमी हुई कफ भी बाहर निकल आएगी। मेरी इसी तरह की होम रेमेडी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।